ऐसे काटेंगे नहीं भाई अब तक। देख रहे आज चने का सत्तू इधर मिलवा नहीं करता, बता रहे हैं इधर नहीं पता नहीं कहाँ है एकदम, खोजत। तो फिर ये पकौड़ी कैसे बनती है इधर? कंपनी में तो पकौड़ी दे ही रहा है बेसन से, ये किराव का रहता है क्या मटर का? यहाँ मिला तभी नहीं। गाठी गाठी आ रहा है क्या? चल खिलाओ पानी पिया, पनिया देवे। कहने में ड्यूटी तो नहीं देना जाते हैं, तो सही भाई बताओ क्या कि लोग नहीं भागेंगे। क्या है बात है? मैं बोला हूँ कि साइड से नहीं करवा दो, ठीक है? तो रोटियों में रखी ठीक है, तो वही रोटी से दोनों हाथ में लड्डू और ये कम लगवा देता है। ले हाली हाली पानी नहीं चाहिए इसको। और चाहिए पानी। ये है इसके अंदर खासियत है, इसको जो आप सिखाएंगे वो सीखेगा, बोलेगा भी। इसका पेड़ भर गया, जो बोलते भी हैं, आप जो बोल देंगे वो बोलेगा। हम लोग खुद पालते हैं घर पे।